जुकाम और खांसी के लिए घरेलू उपाय। सरल नुस्खे। शहद और नींबू। गुनगुने पानी में शहद और नींबू का रस मिलाकर गले की खराश को दूर करें और खांसी को नियंत्रित करें। अदरक की चाय। पानी में अदरक के टुकड़े उबालें, शहद और नींबू डालें। नाक में भारीपन और खांसी से राहत पाएं। गर्म नमक वाले पानी से गर्गल करें, गले की सूजन को कम करें और बैक्टीरिया को मारें। हल्दी वाला दूध। हल्दी के साथ गर्म दूध पिएं, प्रतिरक्षा को बढ़ावा दें और खांसी के लक्षणों को कम करें। ऊंचाई। रात को सोते समय अपने सिर को ऊंचा रखें, सांस लेने में आराम मिले और रात को खांसी को कम करें।